आवाज सुन रहे हैं, ये यामाहा मोटरसाइकिल है। काफी सारे दोस्त मुझे कमेंट्स करते थे कि जुबैर भाई क्या आप यामा या सुजुकी का काम भी करते? तो जी हाँ दोस्तों, मैं करता हूँ। ये जो आवाज है बेसिकली दोस्तों इसकी टाइमिंग चैन की है, लेकिन मैं आपको इसका बिल्कुल फ्री में हल बताऊंगा किस तरह आप ये आवाज खत्म। तो दोस्तों आपने आवाज सुनी है, कितनी ज्यादा खतरनाक आवाज है, लेकिन खत्म करने का तरीका ये है कि दोस्तों इसके ऊपर होता है बोर्ड। ये टेंशनर जो इसका राड है जो टाइमिंग चेन को सेट करता है, इसके ऊपर ये स्प्रिंग होता है और ये बोल्ट होता है। आपने जब भी इसकी आवाज़ ख़त्म करनी है, आपने जो स्प्रिंग को इस तरह पकड़ के थोड़ा सा हाथ की मदद से इसको जो है हार्ड कर लेना। ये देखो, ये हार्ड करने के बाद और फिर हम इसके अंदर दोबारा ये बोर्ड के अंदर स्प्रिंग बिठा देंगे और दोबारा से हमने लगा देना। इंशाल्लाह ये आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी।